नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास आया iPhone 13 Pro जिसके अंदर इशू है डिस्प्ले ब्रेक का। आजकल ये बहुत ही कॉमन इशू चल रहा है। iPhone 13 Pro, 13 Pro Max, 14 Pro और 14 Pro Max के अंदर डिस्प्ले व्हाइट हो रही है या तो ग्रीन हो रही है। आइए आज इसको करते हैं रिमूव। फ्लैक्स हो गया रिपेयर सक्सेसफुली। अगर आपके पास भी कोई भी फोन है जो डिस्प्ले व्हाइट या ग्रीन इशू में है तो आप हमारे पास भेज सकते हैं। हमारा पता आपको पता ही है, हेलो ब्रदर स्मार्ट स्टोर, MG रोड सभी। तो वीडियो को शेयर करके पेज को फॉलो करना ना भूलिए, क्योंकि तुम्हारे एक शेयर से बच सकते हैं तुम्हारे दोस्तों के हजारों रुपए।